বর্তমানে দেশের অধিকাংশ স্থানে দক্ষিণ পশ্চিম মৌসুমী বায়ু সক্রিয় এর ফলে পশ্চিমবঙ্গ উড়িষ্যা বিহার থেকে দিল্লি গুজরাট এবং মহারাষ্ট্র পর্যন্ত ভারী থেকে অতি ভারী বৃষ্টি শুরু মুসলধারে বৃষ্টিতে পরাগত অবস্থা গুজরাটে গোটা রাজ্য জুড়ে ইতিমধ্যেই দুর্যোগপূর্ণ পরিস্থিতি জড়বৃষ্টির তাণ্ডবে বহু মানুষের মৃত্যু হয়েছে পরিস্থিতি আরও অবনতির আশঙ্কায় হাজার হাজার মানুষকে নিরাপদ স্থানে সরিয়ে নিয়ে যাওয়া হচ্ছে

और ये आपका मॉडरेट तक ही रहने का संभावना है इसीलिए आज हमने येलो अलर्ट दिए हैं कल बारिश कम हो जाएगी लाइट रेनफॉल होने की संभावना है और परसों से ड्राई हो जाएगी देखिए जैसे उत्तर भारत में आपका आज का जो सिनेरियो है उसमें आपका पंजाब हरियाणा दोनों में ही आपका भारी वर्षा का पॉसिबिलिटी है आसना आशंका प्रकाश पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी भारी वर्षा का पॉसिबिलिटी है आ, बाकी आपका अगर देखते हैं तो सबसे ज्यादा जो बारिश का संभावना है वो है गुजरात में अभी भी स्पेशली आपका वेस्टर्न सौराष्ट्र और कच्छ में आज भी एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल का पॉसिबिलिटी रहेगा कल से बारिश कम हो जाएगी इधर और परसों से बिल्कुल ही कम हो जाएगी मगर एक और लो प्रेशर एरिया जो बंगाल की खाड़ी में अभी बन चुकी है ईस्ट सेंट्रल डॉबिंग हॉल वो सिस्टम धीरे धीरे वेस्टवर्ड आएगा सबका ट्रैक लगभग ईस्ट से वेस्टवर्ड जा रहा है तो दोबारा आपका बारिश का मात्रा बढ़ेगी आज से ही बढ़ रही है जैसे कोस्टल साउथ उड़ीसा में बढ़ने का संभावना है वेरी हैवी रेनफॉल कल उड़ीसा और छत्तीसगढ़ और तेलंगाना और नॉर्थ कोस्टल आंध्र प्रदेश और धीरे धीरे ये जो रेनफॉल बेल्ट जैसे सिस्टम शिफ्ट करेगा वेस्टवर्ड वेस्टवर्ड ये पूरा रेनफॉल बेल्ट बढ़ेगा और उसके साथ साथ आपका कोंकण और साउथ गुजरात में भी बारिश आपका आज से लेकर चौथे पाँचवें दिन यानी कि एक दो तारीख तक बढ़ जाएगी এখনো পর্যন্ত খবর এই ঘূর্ণিঝড়ের প্রভাব পড়ছে কচ্ছের পাশাপাশি সৌরাষ্ট্র এলাকায় ঘূর্ণিঝড়ের কারণে গুজরাতে মুষলধারে বৃষ্টির সম্ভাবনা আরও বেড়েছে এমন পরিস্থিতিতে এই রাজ্যে আরও বিধ্বংসী ঘটনা ঘটতে পারে বলেও প্রমাদ গুনছে রাজ্যের প্রশাসন আইএমডির আবহাবিদদের কথায় বছরের এই সময় আরব সাগরে ঘূর্ণিঝড়ের ঘটনা কার্যত বিরল বিজ্ঞানীরা বলছেন যে এই মাসে ঘূর্ণিঝড় হয় না তা নয় তবে এমন ঘটনা খুব কম এবং এটি একটি স্বাভাবিক মৌসুমী ঘটনা নয় মৌসুম ভবনের তরফে আবহাবিদরা জানিয়েছেন ঘূর্ণিঝড় ক্রমাগত কম গতিতেও উপকূলের দিকে অগ্রসর হচ্ছে এটি ক্রমশ দক্ষিণ পশ্চিম থেকে পশ্চিম দিকে অগ্রসর হচ্ছে আমাদের সম্প্রচারিত খবর যদি আপনাদের ভালো লেগে থাকে তাহলে সাবস্ক্রাইব করতে ভুলবেন না ইউ বাংলা টিভি হৃদয় ছুঁয়ে যায়